हेलो ब्यूटीफुल पीपल, यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल स्टे प्रिटी संगीता। तो आज मैं आपके साथ एक और अनबॉक्सिंग वीडियो शेयर कर रही हूँ। इफ़ यू लाइक माय वीडियो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड वॉच दिस वीडियो टिल द एंड। तो चलिए फिर इस बड़े से पार्सल को ओपन कर लेते हैं। इसे ओपन करने के लिए मैंने यूज़ किया है कैंची। आप चाकू का भी यूज़ कर सकते हैं ऐसे किसी बॉक्स को ओपन करने के लिए। और ये मैंने इसे ओपन कर लिया है और ये रहा हमारा पार्सल, हमारा प्रोडक्ट। तो जैसे ही इसे ओपन करते हैं यहाँ पे एक लेटर मिलता है जिसमें आपके घर का एड्रेस और प्रोडक्ट के बारे में पूरा डिटेल होता है। हमारा प्रोडक्ट अच्छे से प्रोटेक्टिव रहे उसके लिए ऐसे बबल रैप्स दिए जाते हैं। तो इसे मैंने अच्छे से निकाल लिया है और ये रहा हमारा प्रोडक्ट। तो अमेज़ॉन की ऐसे पैकेजिंग को मेरी तरफ से 5 स्टार। काफ़ी अच्छी पैकेजिंग मुझे लगी, काफ़ी सेफली ये प्रोडक्ट मेरे घर तक आया। तो उसके लिए अमेज़ॉन को 5 स्टार, अमेज़ॉन प्राइम को। तो चलिए फिर इसे भी फटाफट से ओपन कर लेते हैं। जैसे ही हम बॉक्स से अपना प्रोडक्ट निकालते हैं तो वहाँ पे लिखा हुआ है वर्डियोस मस्कीटो नेट प्रीमियम क्वालिटी और इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है वो दी गई है और प्राइस, बाकी सारी डिटेल्स। तो इसमें ऊपर एक बैग है जिसमें जिप है, तो उसे मैं पहले ओपन कर लूँगी। और जिप को ओपन करते ही मुझे सामने मिल जाता है एक नेट और साथ ही वहाँ पे एक कार्ड मिल जाता है जिसमें इंस्ट्रक्शन दिए गया है इसके बारे में, कैसे इसे ओपन करना है और कैसे फोल्ड करना है उसके बारे में डिटेल में दिया गया है। सेकेंड टाइम जो मैं इसे ओपन करती हूँ उसके अंदर ये सेवियर दिए गए हैं। इन केस अगर आपकी नेट जाली जो है, मस्कीटो नेट जो है वो अगर फट गई तो आप इससे सेव कर सकते हैं। और ये लास्टिक दिया गया है। नॉर्मली लास्टिक जो है वो अलग से रहती है लेकिन इस वाली नेट मस्कीटो नेट में जाली जो है लास्टिक जो है वो इसमें फिक्स करके दी गई है। तो इसे मैंने ओपन कर लिया है। काफ़ी जल्दी इसे ओपन करना होता है, नहीं तो ये चोट लग सकती है इससे। तो पहले इसे त्रिकोण साइज में निकालना है, फिर जो 4th वाला पार्ट होता है उसको एक बार में ही खींच के ओपन करना है, कुछ ऐसे जैसे मैं कर रही हूँ। और ये ओपन कर लिया है मैंने। एक बार जैसे ही ये ओपन हो जाता है तो इसको फैलाना काफ़ी इजी पड़ जाता है। और इसको फैलाने के लिए बाहर से ट्राई मत करिए, आप नेट जाली के अंदर चले जाइए तो काफ़ी अच्छे से जो है नेट आप वो कर पाएंगे, ओपन कर पाएंगे। और ये मैंने ओपन कर लिया है। तो इसका जो नेट है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और बस इसमें मुझे एक प्रॉब्लम ये लगी कि इसका जो जिप दिया गया है वो काफ़ी मतलब नाजुक है और जो नेट है उसको काफ़ी ज़्यादा संभाल के रखना होगा, जिसके मेरे जैसे लॉन्ग नेल्स है उनके लिए खोलने और बंद करने में काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी अगर किसी का 3 BHK घर है तो उनके लिए काफ़ी अच्छा है, एक बार ओपन करके रख दे, बार बार फोल्ड ना करना पड़े ऐसा। 1 BHK और 2 BHK के लिए उतना अच्छा नहीं है। और लेकिन हाँ, अगर किसी के घर में बच्चे हैं तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। इसके अंदर टॉयस रख के हम उसको खेलने के लिए छोड़ सकते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा इसका जो जिप है अभी मैं यहाँ पे ओपन करके बताऊंगी। तो ये जो जिप है काफ़ी नाजुक है, काफ़ी जल्दी ख़राब हो सकती है। और जो ये जिप है वो अंदर और बाहर दोनों तरफ से ही ऑपरेट हो सकती है। और इसका जो हाइट है वो 5 फुट 5 इंच से ज़्यादा लंबे हाइट वाले लोग इसमें उतने आसानी से नहीं सो पाएंगे, थोड़ी सी सोने में उनको प्रॉब्लम आ सकती है। और इसमें काफ़ी सारी जो है फिश बनाई गई है। तो ये रहा प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट कहीं अगर बाहर जा रहे पिकनिक में तो मच्छर वच्छर ना काटे उसके लिए काफ़ी अच्छे से हम इसको कैरी कर सकते हैं आउटसाइड कहीं जा रहे तो ये रहा मेरा पार्सल जो मैंने अमेज़ॉन प्राइम से ऑर्डर किया था। काफ़ी अच्छी डिलीवरी थी इसकी
और प्रोडक्ट जो है मुझे ओके ओके लगा, उतना खास नहीं लगा। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो मेरी एडवाइस रहेगी, अगर आपका घर बड़ा है तो ही आप इसे परचेस करिए, नहीं तो काफ़ी जगह भी लेगा और टाइम भी लेगा और थोड़ी बहुत चोट भी आ सकती है। तो मैं मिलती हूँ ऐसे ही किसी अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, स्टे प्रिटी।